इस आदमी ने बर्फ में बने एक छेद से अजीब सी आवाज सुनी तो वो तुरंत उसके अंदर घुस गया। सुरंग बहुत ही तंग थी, उसके शरीर के लिए मुश्किल से जगह थी, लेकिन फिर भी वो आवाज का पता लगाने के लिए आगे बढ़ता रहा। जैसे जैसे वो अंदर जाता गया उसे और भी खतरनाक रास्ते दिखने लगे और फिर उसने जो देखा उसे देखकर वो घबरा गया। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। असल में वहाँ एक बिल्ली थी जो अपने लिए बर्फ में घर बना रही थी, लेकिन तभी मुसीबत बढ़ गई क्योंकि ऊपर से बर्फ गिरने लगी और दोनों वहीं